अरे इस बार सुनार के पास है तो काम कितने तेज वाले भाग देखो तो ये इतना तेज से अरे रुको तो सही कहाँ भगा रहे हो गाड़ी लगाओ क्या मैं निकाल लूँ जिसे अपन निकलना उनको रोज वाले हैं यार करण को तो जान हो गई आधी इतनी तेज भगाया उसको मतलब ले गया ले जाओ इतनी जगह पे ना होय मम्मी जी रोज वाले हैं ना ये वो शार भी ना आते नगर पालिका है ना वो रोज वाले हैं ना आते थे मैं क्या बूढ़ा वहाँ झील हो गया ये नगर पालिका वाले हैं ना ये इनका रोज का हुआ रास्ता अब हम लोग अब करण कितने टाइम बाद आ रहे हैं 3 साल बाद आ रहे क्या 2021 में आए थे करण तुम 21 में तो आए थे हम 21 में 22 23 24 नहीं मम्मी जी 3 साल हो गए 2021 में आए थे ना हम 3 साल बाद आ रहे हैं 3 साल बाद नवंबर में गए आराम से इनको रोज वाले को पता रहता है भाई सुंदरी यार लोमड़ी कितनी मस्त लग रही थी ना वहाँ पे घूमती हुई तीन थी हमने मम्मी जी हमने रास्ते में बहुत देखी थी अब बंद भी करो फिर